हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सभी अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक चैलेंज वीडियो लेके, जो है स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। तो पहले भी मैंने ये वाली वीडियो डाली है एक बार अपने चैनल पे, तो मुझे उस पर बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी अलग अलग तरह की, क्योंकि मुझे उस वाले चैलेंज में छींक नहीं आई थी। और मैंने सबको पहले ही बता दिया था कि मुझे छींक नहीं आती है, मुझे तभी छींक आती है जब मुझे कोल्ड हुआ हो। तो अभी कुछ ऐसा है नहीं, कोल्ड मुझे नहीं हुआ है, बट फिर भी मैं ट्राई करूँगी, क्योंकि मुझे लोगों ने बोला कि आप रेड चिल्ली पाउडर से कीजिए, और भी बहुत सारे अलग अलग तरीके से बोला है। तो मैं देखती हूँ, मैं आज फिर से ट्राई कर रही हूँ। तो मैंने सोचा कि चलिए पार्ट 2 लाना चाहिए। तो मैं थोड़ी कोशिश करूँगी, अगर आपको मेरी कोशिश अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको कोई भी और रिक्वेस्ट हो जो आप मुझसे चाहते हो कि मैं पूरी करूं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस ज़रूर करें, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आज हम स्नीजिंग चैलेंज किस किस चीज़ से कर रहे हैं। मैं करूँगी यहाँ पे 4 चीज़ें यूज़, तो मैं आपको बता देती हूँ कि वो कौन कौन सी है। तो सबसे पहले है ये टिश्यू पेपर, ये देखिए, और उसके बाद है ये ग्रीन चिल्ली, और उसके बाद है ये रेड चिल्ली पाउडर, और फिर है ये गरम मसाला, ये देखिए, ये है गरम मसाला। तो मुझे नहीं लगता कि मुझे आज भी छींक आएगी, क्योंकि मुझे छींक आती ही नहीं है। और ये मिर्च और गरम मसाला भी है, अगर इससे भी नहीं आएगी तो फिर क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको इस तरह से फोल्ड कर लेती हूँ, और मैं स्नीजिंग के साथ साथ नोज़ ब्लोइंग का भी करूँगी। तो मैंने ये हैंकी भी रख लिया है साथ में, क्योंकि इसकी भी ज़रूरत पड़ने वाली है आज। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे इससे टिश्यू से। और प्लीज़ फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। ये तो फ्लॉप ही है, मुझे लगता है इससे तो कुछ नहीं होने वाला। तो इससे तो नहीं हो पाई। तो अब बारी है ग्रीन चिल्ली की। तो चलिए फिर ग्रीन चिल्ली से हम अब स्टार्ट करते हैं। छींक तो पता नहीं मुझे इससे आएगी कि नहीं आएगी, बट नींद जरूर आ रही है।
छींक तो नहीं आने वाली मुझे आज। फ्लॉप लगता है, ये भी फ्लॉप होने वाली है। नहीं आई मुझे इससे भी। तो चलिए अब हम करते हैं इससे स्टार्ट। दो चीज़ों से मैंने ट्राई कर लिया, मुझे नहीं आई छींक। अब है ये रेड चिल्ली पाउडर, तो चलिए फिर इससे स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम लेते हैं ये लास्ट चीज़, ये है गरम मसाला। और ये बहुत तीखा मसाला है, ये एवरेस्ट का गरम मसाला है। देखते हैं इससे आती है या नहीं आती है। तो फ्रेंड्स मुझे किसी भी चीज़ से छींक नहीं आती। अब एक बार मैं फिर से जल्दी जल्दी सबसे ट्राई करती हूँ। गरम मसाला,
तो फ्रेंड्स मैंने सब चीज़ों से ट्राई कर ली तो मुझे छींक नहीं आई है, मैं क्या करूँ। और इसके बाद देखना मुझे ज़रूर छींक आएगी, जब मैं कैमरा बंद कर दूंगी ना तब ज़रूर छींक आती है, कभी कभी तो आ जाती है ऐसे भी। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि आपको आने वाली मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो या ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सी यू, स्टे होम, स्टे सेफ।